मॉर्निंग चिल्ड्रेन, टुडे आई विल स्टार्ट चैप्टर नंबर 3 ऑफ पॉलिटिकल साइंस ऑफ क्लास 7th. हाउ द स्टेट गवर्नमेंट वर्क्स. वन डे इन द लाइब्रेरी स्टूडेंट्स वर रीडिंग द डेली न्यूज़पेपर. वन ऑफ द स्टूडेंट नोटिस्ड ऑन आर्टिकल इन इट विच सेड दैट देयर वॉज अ वाटर शॉर्टेज in their state and people were falling sick. The article further said that in many villages people were found to be drinking unclean water, streams had dried up and also the tanks. In the worst affected region people were carrying water across long distances. People at the district headquarters Patalpuram were receiving water supply only once in 3 days. The district hospitals there was overflowing with patients consisting of a large number of children affected by acute diarrhea. According to a TV channel, 10 people had even died due to diarrhea. All these led to really by the opposition who garrulled the MLA residents, and the people gave a memorandum to the district collector. The leader of the opposition in the legislative assembly demand the authorities take immediate action to bring the public health situation under control. This is ये एक article के बारे में है जो एक student ने library में देखा था, जिसमें water shortage, पानी की कमी की वजह से लोग बहुत बीमार पड़ रहे थे. उसके आगे उसमें बहुत सारे लोगों को गंदा पानी पीना पड़ रहा था क्योंकि झरने सूख गए थे और टैंक्स में भी पानी ख़त्म हो चुका था. और सबसे ख़राब ज़्यादा असर जो हुआ था उसमें लोगों को वजह यह थी कि लोगों को दूर से पानी लेने जाना पड़ता था. और लोग जो थे वो मेन जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर था पाटलपुरम से सप्लाई सिर्फ 3 दिन में एक बार आती थी. और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में लोग बहुत ज़्यादा बीमार पड़े हुए थे, जिसमें बच्चे भी थे और ज़्यादातर बच्चे थे जिनमें ज़्यादातर लोगों को डायरिया हुआ था. टीवी चैनल्स के अकॉर्डिंग 10 लोगों की तो डेथ भी हो चुकी थी. इसको लेकर अपोजिशन ने एमएलए के घर का घेराव किया, जिसकी और कलेक्टर को मेमोरेंडम भी दिया. और अपोजिशन या विरोधी लीडर्स जो थे लेजिस्लेटिव असेंबली में डिमांड करी कि इसके खिलाफ इमीडिएट एक्शन लिया जाए जिससे पब्लिक हेल्थ सिचुएशन जल्दी कंट्रोल में आ जाए. इन दिस अबव एक्सट्रैक्ट यू वेंट थ्रू द इंसिडेंट विच अकर्ड एट पाटलपुरम. यू मस्ट हैव रीड सेवरल ऑफिशियल नेम्स such as MLA, collector, legislative assembly, etc. In this chapter, we will learn about the function of the state government. जो extract जो मैंने आपको ऊपर बताया उसमें आपने जो बहुत सारे officials के name आए थे जैसे MLA, collector, legislative assembly, इस chapter में उसमें के बारे में आपको आगे पढ़ाया जाएगा. You will also learn about the function of the governor, MLA, the chief minister, and about people and their governance. इसमें आपको और high officials जैसे governor, MLA, chief ministers के बारे के काम करने के तरीके के बारे में बताया जाएगा. The people of the India consists today of The Union of India consists
today of 28 states and 9 union territories. Even every state has its own government which governs the people of the state and is responsible for the development of the state. Union of India में 28 states और 9 union territories हैं. इनके अपनी state government है जो लोगों जो govern करती है उस state के लोगों को and is responsible for the development of the state और वो state के development के लिए भी responsible होती है. The state government bear a number of legislative, executive and administrative responsibilities. State government को बहुत सारी legislative जिम्मेदारियां होती हैं, executive और administrative जिम्मेदारियां भी होती हैं. Constituencies. Each state is divided into small areas called constituencies. एक state जो छोटे छोटे एरियाज में डिवाइड कर दिया जाता है उसको कॉन्स्टिट्यूएंसीज कहते हैं. विच आर स्पेसिफिक एरिया कवरिंग वन और मोर डिस्ट्रिक्ट एंड विच आर डिमार्केटेड ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन. ये स्पेसिफिक एरिया जिसमें एक या एक से ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट आते हैं इनको पॉपुलेशन के आधार पर ही बनाया जाता है. The people of such constituency elect their representative from among the candidate who contest election for the seats in state assembly. वो अपना ये अपना रिप्रेजेंटेटिव लोग चुनते हैं उनमें से जो लोग खड़े होते हैं इलेक्शन में लेजिस्लेटिव सीट्स के लिए जो स्टेट असेंबली के लिए खड़े होते हैं. सच इलेक्टोरल कैंडिडेट्स आर फाइल्ड बाय देयर रिस्पेक्टिव पॉलिटिकल पार्टीज. जो कैंडिडेट खड़े होते हैं वो किसी न किसी अलग पॉलिटिकल पार्टी से ही खड़े होते हैं जो नेशनल लेवल की होती हैं. द कैंडिडेट शुड बी एटलीस्ट ऑफ 25 ईयर्स ऑफ एज एंड शुड बी सिटीजन ऑफ इंडिया एंड रेजिडेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट. जो कैंडिडेट इसमें फाइल करता है अपना कैंडिडेचर उसको 25 ईयर्स का होना चाहिए और वो रेजिडेंट भी उसी पर्टिकुलर स्टेट का होना चाहिए और मेन जो थिंग है वो ही शुड बी द सिटीजन ऑफ इंडिया इट विच इज जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है. द इलेक्टेड कैंडिडेट देन सर्व द पीपल ऑफ देयर रिप्रेजेंटेटिव इन द स्टेट गवर्नमेंट. जो इलेक्टेड कैंडिडेट जो जीता हुआ कैंडिडेट जाता है वो लोगों को लोगों की डिमांड्स को सर्व करता है स्टेट गवर्नमेंट में. स्टेट गवर्नमेंट एंड इट्स इलेक्शन. द इलेक्शन कमीशन अनाउंस द डेट फॉर होल्डिंग द इलेक्शन. द नॉमिनेटेड कैंडिडेट गो अराउंड इन देयर रेस्पेक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंसीज इन्फॉर्मिंग द पीपल अबाउट देयर व्यूज ऑन द पॉलिसी एंड आइडियोलॉजी they support asking for their votes. The state election commission date announce करता है election की कब election होगा और जो form भरते हैं वो respective candidates अपनी constituency में जाते हैं लोगों को बताते हैं अपने विचारों अपने नीतियों के बारे में और उनसे सपोर्ट करने की के लिए कहते हैं. दिस इज कॉल्ड कन्वेसिंग. उसे कन्वेसिंग कहा जाता है. इलेक्शन आर हेल्ड ऑन स्पेसिफिक डेट्स एंड पीपल गो आउट टू वोट फॉर द कैंडिडेट ऑफ देयर चॉइस. इलेक्शन जो होता है वो उसी खास डेट पे होता है जो अनाउंस की जाती है और लोग
वोट डालने के लिए जाते हैं, जो लोग अपनी मर्जी के ही आदमी पर वोट देते हैं। काउंटिंग ऑफ वोट्स इज डन एंड द विनर फ्रॉम ईच कॉन्स्टिट्यूएंसी आर डिक्लेयर्ड। काउंटिंग, वोटों की गिनती की जाती है और बाद में कॉन्स्टिट्यूएंसी के विनर या विजेता को डिक्लेयर कर दिया जाता है। स्टेट लेजिस्लेचर, द स्टेट लेजिस्लेचर कंसिस्ट ऑफ द गवर्नर एंड वन और टू हाउस। स्टेट लेजिस्लेचर में गवर्नर होता है, एक या उससे ज्यादा हाउस होते हैं। सम स्टेट हैव टू हाउसेस एंड देयर लेजिस्लेचर इज कॉल्ड बाय कैमरल। कुछ स्टेट्स में दो हाउसेस होते हैं लेजिस्लेचर में, उसे बाई कैमरल कहते हैं। द लोअर हाउस इज द लेजिस्लेटिव असेंबली, विधान सभा, एंड द अपर हाउस इज द लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधान परिषद। लोअर हाउस को लेजिस्लेटिव असेंबली या विधानसभा कहते हैं, अपर हाउस को लेजिस्लेटिव काउंसिल या विधान परिषद कहते हैं। A state has only one house is called unicameral. जिस स्टेट में एक ही हाउस होता है उसे unicameral कहते हैं, unicameral legislature कहा जाता है। The governor is the constitutional head of the state government. He or she is appointed by the president of the union of इंडिया। गवर्नर कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं स्टेट गवर्नमेंट का, जिस वो ही और शी जो भी हो वो अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ यूनियन ऑफ इंडिया की तरफ से। एंड पोस्ट ऑफ द गवर्नर शुड बी अ सिटीजन ऑफ इंडिया एटलीस्ट 35 ईयर्स ऑफ एज। He and she cannot be a member of either house of the parliament or a state legislature. जो कैंडिडेट गवर्नर की पोस्ट के लिए होता है वो सबसे पहले तो इंडियन सिटीजन होना चाहिए और 35 साल से ऊपर एज होना चाहिए, और उसको किसी भी हाउस का मेंबर नहीं होना चाहिए पार्लियामेंट का और स्टेट लेजिस्लेचर का। ही एंड शी कैन नॉट होल्ड एनी अदर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। वो कोई भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट जिससे वो प्रॉफिट अर्न कर सके उसे होल्ड नहीं कर सकता। द पावर ऑफ गवर्नर आर लिस्टेड बिलो। गवर्नर्स की पावर नीचे दी गई हैं। The executive power of the state lies with the governor, who exercises it directly or through the chief minister. Executive power जो state की दी गई है governor को, या वो खुद directly इस्तेमाल करता है या chief minister के through इस्तेमाल करता है। The governor appoint the chief minister and the minister of the Council of Ministers on the advice of Chief Minister. Governor Chief Minister को appoint करता है और Chief Minister के advice पे Council of Ministers को appoint करता है। He and she also appoint the Advocate General and other officers of the state. वो Governor अपॉइंट करता है एडवोकेट जनरल को और अदर ऑफिसर्स जो स्टेट्स में हैं। ईच बिल पास बाय द लेजिस्लेचर हैज़ टू बी अप्रूव्ड बाय द गवर्नर बिफोर इट बिकम्स अ लॉ। कोई भी बिल जो लेजिस्लेचर में पास होता है उसे अप्रूवल मिलना चाहिए या सिग्नेचर होना चाहिए गवर्नर का लॉ बनने से पहले। The governor addresses the legislature on the first session after election and has the power to dissolve it. Governor address करता है पहला session
और उसको पावर होती है इलेक्शन के बाद, अगर वो चाहे तो उसको डिसॉल्व भी कर सकता है। हैंस वी डिस्कस सम डिटेल द वेरियस एस्पेक्ट विच रिलेट टू द फॉर्मेशन ऑफ डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इन अ स्टेट। मेंबर ऑफ द लेजिस्लेटिव असेंबली MLA, elected representative of the people from different constituency in a state, become member of the state legislative assembly MLA for the tenure of 5 years. इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो पीपल अलग करते हैं अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से स्टेट में, वो मेंबर्स लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर्स बनते हैं 5 साल के लिए, जिसे MLA कहा जाता है। द MLA कैन बी ए मेंबर ऑफ ए पॉलिटिकल पार्टी और हैविंग कंटेस्टेड और द इलेक्शन इंडिपेंडेंटली। वो किसी भी नेशनल पार्टी से जुड़ के भी इलेक्शन लड़ सकता है और इंडिपेंडेंटली भी लड़ सकता है। द पार्टी हैविंग द मेजॉरिटी ऑफ MLAs फॉर्म द गवर्नमेंट इन द स्टेट। जिस पार्टी के पास मेजॉरिटी होती है MLAs की, वो गवर्नमेंट बनाती है स्टेट में। इन द इवेंट दैट अ सिंगल पार्टी फेल्स टू गेट अ मेजॉरिटी, टू और थ्री पार्टी ज्वाइन टुगेदर टू फॉर्म ए कोलिशन गवर्नमेंट। अगर ऐसा होता है कि एक पार्टी में इतनी सीट्स नहीं होती कि वो गवर्नमेंट बना ले, तो दो या तीन पार्टीज मिलके जो गवर्नमेंट बनाती हैं उसे कोलिशन गवर्नमेंट कहते हैं। MLA नॉट बिलोंगिंग टू द मेजॉरिटी विनिंग पार्टी फ्रॉम द अपोजिशन इन द लेजिस्लेटिव असेंबली क्रिटिकली एग्जामिनिंग द रूलिंग पार्टी परफॉर्मेंस एंड रेजिंग अनएड्रेस कोई इश्यूज ऑफ इम्पॉर्टेंस। जो MLA मेजॉरिटी पार्टी या विनिंग पार्टी में नहीं होते, वो अपोजिशन का रोल प्ले करते हैं, वो लेजिस्लेटिव असेंबली में जाते हैं और जो देखते हैं उनकी परफॉर्मेंस, रूलिंग कैसे काम कर रही है रूलिंग पार्टी, और उसमें क्वेश्चन जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो होते हैं उनको एड्रेस भी करते हैं। चीफ मिनिस्टर, द लीडर ऑफ द मेजॉरिटी पार्टी इज इनवाइटेड बाय द गवर्नर ऑफ द स्टेट टू बिकम द चीफ मिनिस्टर। जो लीडर मेजॉरिटी पार्टी का होता है उसे गवर्नर बुलाता है, गवर्नर ऑफ द स्टेट बुलाते हैं और उनको चीफ मिनिस्टर बनाया जाता है। द चीफ मिनिस्टर वंस अपॉइंटेड सेलेक्टेड द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर विद द फॉर्मल अप्रूवल ऑफ द गवर्नर। चीफ मिनिस्टर बनने के बाद वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सेलेक्ट करते हैं, जिसमें गवर्नर का फॉर्मल अप्रूवल भी लिया जाता है। इन केस नो पॉलिटिकल पार्टी हैज गेन एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, द गवर्नर कैन इनवाइट वन मेंबर हु इन हिज और हर ओपिनियन कैन कमांड ए मेजॉरिटी थ्रू कोलिजन। अगर एक पार्टी को एब्सोल्यूट मेजॉरिटी नहीं मिलती तो गवर्नर इनवाइट कर लेता है कोई किसी एक मेंबर को जो वो सोचता है कि कमांड कर सकता है मेजॉरिटी पार्टी को। चीफ मिनिस्टर एंड हिज पावर्स। चीफ मिनिस्टर CM इज द रियल हेड ऑफ द एग्जीक्यूटिव इन अ स्टेट। चीफ मिनिस्टर रियल हेड होता है एग्जीक्यूटिव का स्टेट में। He or she head the council of minister and allocates portfolios, departments to them. और chief minister council of ministers को portfolios देता है, जो अलग अलग departments
अलग अलग मिनिस्टर्स को दिए जाते हैं। ईच मिनिस्टर इज आंसरेबल फॉर द डिपार्टमेंट अंडर हिज चार्ज। वो एक मिनिस्टर जो जिसके अंडर में जो भी चार्ज होता है उसके लिए वो आंसरेबल होता है। एंड दे कलेक्टिवली इंश्योर दैट द पॉलिसी एंड एजेंडा एंड ऑफ द गवर्नमेंट आर इम्प्लीमेंटेड इन बॉडी एंड स्प्रेड। और ये कलेक्टिवली इन ये लोग इंश्योर कर सुन इनको ये इंश्योर करना होता है कि पॉलिसीज और जो एजेंडा बनाते हैं गवर्नमेंट के वो बिल्कुल सही तरीके के होने चाहिए जिससे लोगों को कोई परेशानी ना हो। द पावर ऑफ द चीफ मिनिस्टर आर मेंशन हेयर। द सीएम कन्विंस एंड प्रोसीड्स ओवर कैबिनेट मीटिंग एंड एक्साइज जनरल सुपरविजन एंड कंट्रोल ओवर हिज काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। सीएम कन्विंस करते हैं और प्रोसीड करते हैं कैबिनेट मीटिंग्स को और इनका ये जनरल सुपरविजन भी करते हैं और कंट्रोल करते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को। सीएम इज द प्राइमरी लिंक बिटवीन द गवर्नर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। चीफ मिनिस्टर प्राइमरी लिंक होता है गवर्नर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बीच में। सीएम कैन इफ He and she so choose can ask any of his minister to resign or drop him from the council of ministers by effecting a reshuffle of a candidate. Thus, CM जो है वो किसी को भी किसी भी minister को किसी time भी हटा सकता है और कह सकता है रिजाइन करने के लिए। और जो काउंसिल का जिसका असर रीशफलिंग ऑफ ए कैबिनेट पर पड़ता है। रीशफलिंग मींस एक डिपार्टमेंट जब दूसरे किसी मंत्री को बदलकर दे दिया जाता है उसे रीशफलिंग कहते हैं। द सीएम बीइंग द प्रेजाइडिंग ऑफिसर ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर greatly influence its deliberations and discussions. CM presiding officer होता है council of minister का, उसका प्रभाव पड़ता है, जिसका प्रभाव पड़ता है उसके deliberations पर और decision जो वो decision लेते हैं। The CM ensures that his or her council work collectively as a team. Chief Minister को ये भी देखना होता है कि उसकी council को एक team की तरह ही मिलकर काम करना है। The Chief Minister can recommend the resolution of state legislative assembly even before the completion of his tenure. चीफ मिनिस्टर चाहे तो डिसॉल्व कर सकता है लेजिस्लेटिव असेंबली को अपने उसके जब तक अगर टाइम पूरा ना हो उससे पहले भी कर सकता है। द सीएम इज आल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर कम्युनिकेटिंग द डिसीजन ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर टू द गवर्नर। चीफ मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल होता है जो भी डिसीजन होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का वो गवर्नर को बताना होता है। द चीफ मिनिस्टर मेक ऑल मेजर अनाउंसमेंट ऑन द बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट इन द असेंबली। चीफ मिनिस्टर जो बड़े अनाउंसमेंट होते हैं वो गवर्नमेंट के बिहाफ पर असेंबली में करता है। The CM take final decision about the introduction of the bill in the assembly. Chief Minister final decision बताता है जो बिल आता है असेंबली में।
upon the resignation of the chief minister, the entire council of minister has to resign. अगर चीफ मिनिस्टर रिजाइन करता है तो पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को भी रिजाइन करना पड़ता है. कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी. वेयर एज द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आर इंडिविजुअली एज वेल एज कलेक्टिवली आंसरेबल टू द असेंबली. ये सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट होता है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का, जिसमें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इंडिविजुअली भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं जवाब देने के लिए असेंबली में, और कलेक्टिवली भी. इफ वन पर्टिकुलर मिनिस्टर लूजेज द कॉन्फिडेंस ऑफ द असेंबली, ऑल द मिनिस्टर हैव टू रिजाइन. अगर किसी एक मिनिस्टर का कॉन्फिडेंस असेंबली में लूज हो जाता है, अगर ख़त्म हो जाता है, तो सारे मिनिस्टर्स को रिज़ाइन करना पड़ता है. द लेजिस्लेचर एक्सरसाइज कंट्रोल ओवर द मिनिस्टर बाय रेजिंग क्वेश्चंस, क्रिटिसाइजिंग पॉलिसीज एंड पासिंग रेजोल्यूशंस. लेजिस्लेचर कंट्रोल करता है मिनिस्टर को, जो जिनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनकी पॉलिसीज या नीतियों को क्रिटिसाइज किया जाता है, और ये और रेजोल्यूशन पास करके भी इन मिनिस्टर्स के खिलाफ लेजिस्लेचर एक्सरसाइज करता है. द लेजिस्लेटिव असेंबली एंड इट्स फंक्शंस, द फंक्शन ऑफ ए स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली कैन बी ब्रॉडली कैटेगरी